Hello students, how are you all? We are back again on your favorite learning platform, Learn Forward by FeatherCamp. Today we are going to study about a very interesting chapter, and that is about the first empire, Mauryan Empire. So let's get started. Chanakya, have you read a book on Chanakya? You must read it. He was also known as Kautilya or Vishnugupta. He was a key figure in ancient Indian history and played a crucial role in the establishment of modern empire. Chanakya was a great political strategist and philosopher. Clever use of tactics, pragmatic approach to politics, legacy, and influence were some of his main qualities. Legend of Chanakya's revenge. Legend has it that Chanakya, also known as Vishnugupta, was insulted by another minister who rubbed his feet on Chanakya's head. In response, Chanakya swore to uproot the Nanda dynasty, leading to the event that ultimately resulted in the establishment of Mauryan Empire. Quotes and sayings. Chanakya is also known for his pithy and insightful sayings. Many of his quotes are still widely quoted and studied in India. His aphorisms cover a range of topics from politics and economics to human behavior. Now, who was Chanakya and what role did he play in ancient history, particularly in the establishment of Mauryan Empire? Chanakya was also known as Kautilya or Vishnugupta. He played an important role in establishment of the Mauryan Empire because he uprooted the Nanda dynasty. What legend is associated with Chanakya's motivation to uproot the Nanda dynasty, leading to the establishment of Mauryan Empire? Legend has it that Chanakya, also known as Vishnugupta, was insulted by Nanda's minister who rubbed his feet on his head, and Chanakya wanted to uproot the dynasty because of which the Mauryan Empire was established. Name one of the Chanakya's quality mentioned in the text and briefly explain the pragmatic approach to politics. The one quality that is mentioned here, he was a great strategist. He was a great philosopher. He was very good at tactics. He had proper strategy because of which he was able to uproot the Nanda dynasty. Now, let's come. How did it all happen? The Nandas rose to power in the province of Magda. Magda ke andar kaun si dynasty hai? Nanda dynasty. अब पंजाब में बहुत सारे इंडिपेंडेंट स्टेट्स थे, वो एक दूसरे के बीच में लड़ते रहते थे। दो रूलर थे, एक था अंबी और एक था पोरस। अंबी जो था वो रूलर था इंडर जेलम दोआब का, और पोरस जो था वो रूलर था जेलम चेनाम दोआब का। ये दोनों एनिमीज थे, ये दोनों एक दूसरे से लड़ते रहते थे। देर वॉज नो यूनिटी इन द लैंड। इट वॉज देन वेन अलेक्जेंडर द ग्रेट ही इन्वेडेड इंडिया इन 326 BC। नाउ अलेक्जेंडर वॉज द किंग ऑफ Macedonia, Greece. तो Alexander कौन था? He was the king of Macedonia, Greece. He wanted to conquer the entire world. तो उसने क्या किया? He went to northwest when he entered India. तो अंबी जो था बहुत चलाक था, अंबी ने Alexander का साथ कर लिया और उसको बहुत बताया, उसको बहुत सारे प्रेजेंट दिए, और वो एक धोखेदार था, धोखेबाज था, क्योंकि वो एक ट्रेटर था। बिकॉज वो क्या चाहता था कि इस तरीके से मैं Alexander के साथ मिलकर पोरस को हरा दूं। पोरस अंबी की तरह कार्ड नहीं था। उसने अलेक्जेंडर के साथ लड़ाई की पोरस ने, और फाइनली वो हार गया और उसे एक बंदी बना दिया गया। बट अलेक्जेंडर उसकी ब्रेवरी, उसकी वेलियंस, उसकी डॉन्टलेस को देख के बहुत हैरान था। तो उसने क्या किया, उसने पोरस को उसका किंगडम नहीं बट और बहुत सारे राज्य प्रोविंस उसे वापस किए। देन अलेक्जेंडर ना मार्च अप टू द रिवर ब्यास इन पंजाब। फिर यहाँ पे उसने पोरस को पहले तो बंदी बनाया बट फिर वापस कर दिया उसका प्रोविंस। फिर वो आगे गया ब्यास इन पंजाब, जहाँ पर उसके सोल्जर्स अटक गए कि हम आगे फाइट नहीं करेंगे, बिकॉज दे वर अफ्रेड कि हम वहां जाएंगे तो हम सब मार देंगे। सो दे वर अफ्रेड ऑफ द नंदास। अलेक्जेंडर अपील टू हिज सोल्जर्स बट इन वेन, मतलब उसका कोई फायदा नहीं हुआ। देन एट लास्ट ही डिसाइडेड, उसने कहा चलो मैं वापस जाता हूँ। बट जाने से पहले उसने ग्रीक गवर्नर्स अपॉइंट किए पंजाब में जब वो जाया, और फाइनली वो 323 BC मर गया बैबलोन में एट द एज ऑफ 32। राइट नाउ व्हाट लेड टू द ग्रोथ ऑफ मौर्यन एम्पायर। जब वो मर गया अलेक्जेंडर, तो इंडिया में एक और क्राइसिस आ गया। धनानंदन जो था लास्ट जो रूलर था मगधा का, उसको अपने राज्य के लोग बहुत नफरत करते थे। पंजाब के अंदर जो ग्रीक गवर्नर्स थे, दे वर फाइटिंग फॉर पावर। इस कंफ्यूजन में एक यंग क्षत्रिय था चंद्रगुप्त मौर्य, मौर्य क्लैन का, और उसने एक रिवोल्ट किया ऑफ द पीपल अगेंस्ट द ग्रीक। सून आफ्टर ही ओवरथ्रू द अनपॉपुलर नंदा किंग विद द हेल्प ऑफ चाणक्य। तो उसने चाणक्य हेल्प में मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य ने जो है नंदास को पछाड़ दिया। सो ही, इफ वी टॉक ऑफ चंद्रगुप्त मौर्य, इन द 4th century BC इन इंडिया मगधा वॉज गवर्न बाय नंदा डायनेस्टी। उसका रूलर था धनानंदा, जो बहुत वीक था। उसके बाद उसके जो राज्य के लोग थे उसको पसंद नहीं करते थे, बहुत अनपॉपुलर था। चंद्रगुप्त मौर्य ने इसी बात का फायदा उठाया और उसने अपने इंटेलिजेंट ब्राह्मण की हेल्प से, चाणक्य की हेल्प से, उसे जो है ओवरथ्रो किया और अपना फर्स्ट मौर्यन एम्पायर सेटल किया। राइट फिर आया वॉर विद सेल्यूसस। सेल्यूसस कौन था? ग्रीक जनरल था, ठीक है, और अलेक्जेंडर के जनरल था।
इसने सोचा चंद्रगुप्त को मैं जो चंद्रगुप्त ने अक्वायर किया उसको मैं अनेक्स करना, सो इसने पंजाब को इन्वेट किया। पर चंद्रगुप्त मौर्य बहुत स्मार्ट था, उसने इसको भी हटा दिया और उसको इसको सरेंडर करना, चलिए उसे इसको सिर्फ इसे सरेंडर नहीं करना पड़ा, इसने चंद्रगुप्त को अफगानिस्तान और बलूचिस्तान भी दिया, उसके अलावा अपनी बेटी की शादी कराई मौर्यन एम्प्रेस से, और उसके अलावा एक ब्रांड एम्बेसडर ग्रीक एम्बेसडर भेजा मेगस्थनीस टू द रॉयल कोर्ट ऑफ पाटलिपुत्र। दिस विक्ट्री लेड टू द फेम ऑफ चंद्रगुप्ता इवन इन द वेस्टर्न कंट्री। सो चंद्रगुप्ता जो है वेस्टर्न कंट्री में भी बहुत फेमस हो गया। अब एक एक्सपेंशन कैसे हुआ, चंद्रगुप्त मौर्य जो था वो एक बहुत पावरफुल रूलर था, उसने पूरा आर्मी उसके थी 70,000 लोग की आर्मी थी जो कि बहुत स्ट्रॉन्ग बहुत वेलियंट थी, उसका एम्पायर एक्सटेंड किया बंगाल इन द ईस्ट टू अफगानिस्तान इन द नॉर्थ वेस्ट, और साउथ में हम बात करें तो ही वॉज ही एक्सटेंडेड टू मैसूर मालवा काठियावाड़ एंड सौराष्ट्र, ये उसके पार्ट से किंगडम थे। सो ही वॉज अ फर्स्ट एम्पायर, ही वॉज अ फाउंडर ऑफ द फर्स्ट एम्पायर ऑफ इंडिया, राइट। अगर हम बात करें कि उसके बारे में पता किस चलता है, लिटरेचर से पता चलता है, लिटरेचर किससे लगी, मेगस्थनीस जो भेजा था ना सेल्यूसिस ने, वो ग्रीक एम्बेसडर था जो इंडिया में रहा 5 साल तक, उसने पूरी अकाउंट और हिस्ट्री लिखी एडमिनिस्ट्रेशन की चंद्रगुप्त मौर्य की अपनी बुक पर इंडिका। उसके अलावा कौटिल्या ने अर्थशास्त्र लिखी थी जो कि बड़ी फेमस बुक थी, और उनके ना वर्किंग के बारे में बताता था, द बुक टेल्स अस हाउ अ किंग शुड रूल एफिशिएंटली बोथ द सोर्सेस थ्रू लाइट ऑन द मौर्यन एडमिनिस्ट्रेशन, राइट, प्रॉस्पेरिटी ऑफ रीजन। अब वहां पर जो लोग थे ना चंद्रगुप्त मौर्य के टाइम, वो बहुत खुश थे, बहुत मजे में थे, राइट। लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन था, जो शेयर ऑफ द स्टेट वाज 1/6 to 1/4 ऑफ द प्रोड्यूस, ट्रेड बहुत फ्लरिश कर गया था, ग्लास स्टोन कार्विंग वुड कॉटन सिल्क ये सब बहुत एक्सपोर्ट होता था, उसने एक बहुत बड़ी रोड बना दी थी फ्रॉम हिज कैपिटल पाटलिपुत्र इन द ईस्ट टू पेशावर इन द नॉर्थ वेस्ट। अब जहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन ईजी होगा, जहाँ पे ट्रेड अच्छा होगा, जहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर होगा, वहाँ के लोग हैप्पी होंगे, खुश होंगे, प्रॉस्पर होंगे। सो द एम्परर लिव्ड इन अ वंडरफुल पैलेस, और एम्परर जो था एक बड़े शानदार पैलेस के अंदर रहता था, जिसके अंदर जिसको डेकोरेट किया हुआ था गोल्ड और सिल्वर ने, वहां पे पॉन्ड्स थे, टैंक्स थे, गार्डन थे, बहुत सारी फिश होती थी। उसके अलावा मेगस्थनीस ने ये भी बताया, पीपल वर ट्रूथफुल, वहां के लोग सच्चा दे वर मॉडल ऑफ रेक्टिट्यूड, सच्चाई को बिलीव करते थे, राइट। तो वो सिंपल लाइफ भी जीते थे, वहां पे थेफ्ट्स तो बहुत रेयर थे, होते ही नहीं थे, राइट। ब्राह्मण्स और अदर बुद्धिस्ट एंड जैन मॉन्क्स वर रिस्पेक्टेड एवरीवेयर, और वहाँ पे बड़े जो जो सोसाइटी में लोगों की रिस्पेक्ट बहुत थी। फॉर द सिटी एडमिनिस्ट्रेशन देयर वाज अ कमिटी ऑफ 30 मेंबर्स, इट वाज डिवाइडेड इनटू 6 बोर्ड्स ऑफ 5 मेंबर्स ईच, एंड दीस बोर्ड्स सुपरवाइज द आर्ट्स इंडस्ट्रीज, तो यहाँ पे सुपरविजन के लिए भी लोग रखे हुए थे जो करते थे। और 24 साल तक चंद्रगुप्त मौर्य ने राज किया, राइट। अब चंद्रगुप्त मौर्य को किसने हराया, बिंदुसारा ने, और वो खुद जैन एसेटिक बन गया था। नथिंग इज नोन मच अबाउट हिम बिकॉज ही जस्ट हैड गुड रिलेशन विद ग्रीक किंग्स, ही प्रॉबली कॉन्कर्ड डेक्कन एंड एक्सटेंडेड द मॉडर्न टू कर्नाटक, ठीक है। अब उसके बाद आया अशोका। अशोका जो था वो एक कलिंगा वॉर बहुत फेमस है, जिसे पढ़ के यू विल लव टू रीड अबाउट इट। कलिंगा वॉर से आपको पता चलेगा कि अशोका ने कैसे वॉर में एंटर किया, और उसके बाद वॉर से कैसे उसे नफरत हो गई, और वॉर के बाद उसने पीस को ना कैसे जो है प्रीच किया। बिंदुसारा को उसके फेमस वाज सक्सीडेड बाय हिज फेमस सन अशोका। बिंदुसारा के बाद कौन आया, अशोका, और जे लाइक हिज फादर एंड ग्रैंडफादर ही गवर्नड द लैंड वेल। अशोका एक बहुत अच्छा राजा था। 261 BCE में उसने क्या किया, कलिंगा राज्य को कॉन्कर किया। दिस वाज अ फेमस, अब ये था एक फेमस कलिंगा वॉर, अब वही कलिंगा वॉर 2061 BCE में। यहाँ पर उसने देखा कि बहुत सारे लोग मर गए हैं, बहुत सारे लोग जख्मी हुए, ये जो साइट थी ना सफरिंग की उससे बेयर नहीं हो पाई, ये ब्लड शेयर उसे सही नहीं सारे गया, तो उसने सोचा कि आगे से तो मैं वॉर नहीं करने वाला हूँ, और मैं बुद्धिज्म को एम्ब्रेस करूंगा, मैं बुद्धिज्म को अपनाऊंगा। अब उसने क्या किया, कलिंगा वॉर के बाद क्या हो गया, उसने सोचा मैं वॉर वेज नहीं करूंगा, आई विल ही डिमोटेड हिमसेल्फ टू धामा। धामा को वैसे धर्म होता है, राइट, दैट इज मॉर्टैलिटी एंड पिटी। फॉर द थर्ड नेक्स्ट 30 years ऑफ हिज देयर वाज नो वॉर, बट स्टिल ही एक्सटेंडेड हिज एम्पायर बाय कॉन्क्वरिंग द हार्ट ऑफ पीपल। तो उसका राज्य कैसे बना, प्यार से बड़ा उसको, 30 साल तक उसने यही प्रैक्टिस किया, उसने वॉर नहीं की, राइट। द एम्पायर ऑफ अशोका एक्सटेंडेड ओवर कश्मीर, अशोका का एम्पायर कश्मीर, नेपाल, द होल ऑफ इंडिया इंक्लूडिंग मैसूर, टुवर्ड्स द नॉर्थ वेस्ट इट वॉज अफगानिस्तान एंड बलूचिस्तान। इट वॉज द बिगेस्ट एम्पायर इन एंशिएंट इंडिया, फॉर द फर्स्ट टाइम इन इंडिया हिस्ट्री द होल कंट्री वॉज अंडर वन रूलर। एक ऐसा टाइम था जब एक रूलर पूरे राज्य को, पूरे कंट्री को राज कर रहा था, तो वो कश्मीर गया, नेपाल, अफगानिस्तान, बलूचिस्तान, सब इसने कर लिया, और दैट टू विद लव, राइट। देन इसका धामा है क्या, एक सिंपल लॉजिक था जो था अ सेंस ऑफ ऑल रिलीजन।
इसकी टीचिंग्स इट इंक्लूडेड प्रॉपर ट्रीटमेंट टू स्लेव्स एंड सर्वेंट्स, कि आप गरीब इंसान से कैसा बर्ताव करें, रिस्पेक्ट करें पेरेंट्स की, एल्डर्स एंड टीचर्स की, एंड नॉन वायलेंस टू लिविंग में. सो इसका धामा क्या था, धामा मतलब प्रॉपर ट्रीटमेंट हो, स्लेव्स एंड सर्वेंट्स, रिस्पेक्ट टू पेरेंट्स, एल्डर्स एंड टीचर्स, एंड नॉन वायलेंस. एंड इट ऑल्सो प्रीच चैरिटी, मर्सी, ट्रूथफुलनेस एंड प्योरिटी. अशोका वॉन्टेड ऑल इज पीपल टू प्रैक्टिस धामा, दिस अलोन ही थॉट वुड मेक देयर लाइफ प्योरर प्योरर एंड हैप्पियर. तो उसने कहा कि अगर प्राकृत में धर्मा का मतलब धर्म होता है, और उसने कहा अगर सब ऐसे करते हैं तो सब एक अंदर से एक हैप्पी लाइफ जी पाएंगे. अब उसने क्या काम करा इसको स्प्रेड करने के लिए, उसने बहुत सारा काम किया. उसने अपने ऑफिसर्स को अलॉट कर दिया, वो रेगुलर टूर्स पर जाते थे, धामा के बारे में बताते थे. उसने बहुत सारे नए ऑफिशियल्स को अपॉइंट किया, उनका नाम उन्होंने रखा धामा महामात्रा. वो हाई ऑफिसर्स इंचार्ज होते थे जो रिलीजन को प्रोपगेट करते थे, वो उनको बताते थे कि इनकी मॉरल लाइफ क्या है पीपल की. उसके अलावा उसने जो टीचिंग्स है धामा की उसको रॉक्स और स्टोन पिलर्स पर एनग्रेव करा दी, राइट. अब अशोका एडिक्ट आपने देखा है, ये जो अशोका लाइन कैपिटल ऑफ सारनाथ, इस पिलर में फोर लाइन्स हैं बैक टू बैक हैं, और ये क्या बताते हैं, कॉन्फिडेंस, प्राइड, प्योरिटी एंड क्लैरिटी, ये सब बताते हैं, राइट. ना ये जो एडिक्ट्स हैं अशोका के, वी नो अबाउट इस कैरेक्टर, उसके कैरेक्टर के मैंने पता चलता है उसका क्या एडमिनिस्ट्रेशन था और वो कैसे लोगों को ना प्रेफरेंस देता था. इसके जो सारे एडिक्ट्स हैं वो संस्कृत लैंग्वेज में नहीं, बिकॉज ये लोग संस्कृत लैंग्वेज में इसलिए नहीं लिखते थे बिकॉज संस्कृत सबसे समझी नहीं जाती, तो उन्होंने प्राकृत लोकल लैंग्वेज, प्राकृत लैंग्वेज लिखा जो कि आराम से लोग पढ़ सकें और अंडरस्टैंड कर पाए, राइट. बिकॉज इसका इसका मेन वो क्या था, प्रचार क्या, तरीका क्या था कि लोग अच्छे बने, लोग अच्छी जीवन जिए. और अगर वो संस्कृत में लिखता तो सबको समझ नहीं आते, तो उसने सोचा कि मैं इसे लोकल लैंग्वेज में लिखता हूँ. इसकी मॉरल टीचिंग क्या थी, मॉरल टीचिंग थी कि इंसान को काइंड होना चाहिए, सच बोलना चाहिए और किसी को मारना नहीं चाहिए. एडिक्स आल्सो टेल्स अस अबाउट द ग्रेटनेस ऑफ अशोका एंड व्हाट ही डिड फॉर द सब्जेक्ट हुम ही लव लाइक हिज ओन चिल्ड्रन. तो ये क्या करता था, ये पटर्नल फ्लैगशिप में बिलीव करता था कि हर एक राज्य के सारे लोग इसके बच्चे हैं, इसके सब्जेक्ट इसके बच्चे हैं और उनको प्यार से ट्रीट करना है, राइट. सो बिकॉज ही रोट द मैसेज ऑन रॉक्स एंड पिलर्स एंड मेड मी स्पीक फॉर हिम ओवर द सेंचुरीज टू डे. Now, how did Buddhism spread? ये हो गया अशोका ने ऐसा किया, बुद्धिज्म कैसे हुआ. अशोका ने ना बुद्धिज्म के लिए भी बहुत इंटरेस्ट दिखाया बिकॉज उसको लगता था ये जो बुद्धिज्म है इट इज अ रिलीजन ऑफ लव, पीस एंड नॉन वायलेंस. तो उसने क्या किया, हंटिंग छोड़ दी और एनिमल्स को मारना छोड़ दिया. उसने रिलीजियस टूर्स स्टार्ट किए और वो पिलग्रिमेज पर गया, लुम्बिनी, कपिलवस्तु बोध गया, सारनाथ, होली प्लेस कनेक्टेड विद द लाइफ ऑफ लॉर्ड बुद्धा, एंड ही मेड बुद्धिज्म द स्टेट रिलीजन. फिर उसके बाद he also stood as a defender of this religion and he laid down certain rules for the monks and nuns to follow. usne kya ke bahut sari monastery bana di buddhist monks and nuns ke liye. ab ashoka ka mission basically kya tha, he convened the third buddhist council at patliputra. the council decided to send missionaries to other countries. ab ye chahta tha ki jo buddhism hai na ye sirf india nahi rahe ke bahut sari countries mein jaye, aur isne kya to isne kahan pe ceylon, syria, egypt, burma, siam etc mein isne ye missions bheje. kahan kahan bheje the, kahan mission bheje the अशोका ने, सेलोन, सीरिया, इजिप्ट, यहाँ पे इसने जो है ये अपने मिशन भेजे और सियाम वगैरह, बिकॉज ये चाहता था कि ऐसा हो. इसने सिर्फ अपने आप नहीं किया, इसने अपने बेटे महेंद्र को और अपनी बेटी संगामित्रा को भी इन्वॉल्व किया. ये जो मिशनरीज थे ये हिमालयन रीजन से भी भेजे थे कि ये वहाँ पे भी स्प्रेड हो. तो एज अ रिजल्ट क्या हुआ, बुद्धिज्म जो है फॉरेन लैंड्स में पहुंचा और आज भी बुद्धिज्म बहुत जगह फॉलो होता है. इसी करके बुद्धिज्म एक वर्ल्ड रिलीजन बना, राइट. इफ वी टॉक ऑफ कार्ल केव छेत्या, इट्स वन ऑफ द फाइनेस्ट स्पेशल ऑफ रॉक कट केव. इट हैज रोज ऑफ डेकोरेटेड पिलर्स इनसाइड, इट हैज सन विंडो एंड इंपोजिंग चैतल्या एंड स्तूपा इन इट. रिलीजियस टॉलरेंस, अब ये जो अशोका था ना ये नहीं कहता था सिर्फ जो मैं कह रहा हूँ बुद्धिज्म फॉलो करो, धर्म फॉलो करो, धर्म फॉलो करो, तो ऐसा नहीं है. ये दूसरे रिलीजन के लिए भी बहुत टॉलरेंट था. Although Ashoka was a Buddhist, he had was tolerant towards other religions. उसने बताया कि man should not only have like his own religion but also respect other religions. तो अगर हम religion wars कहें कि मैं ये हूँ तो वो है, तुम हम गंद, वो अच्छा नहीं है, मैं अच्छा हूँ, that will create a lot of hatred. तो वो hatred तो चाहता नहीं था. He always wanted war. He doesn't wanted war. He really did not want any kind of war. He wanted love, peace, right? So he had respect for. He was very secular by nature. He had respect for other religions. He himself gave large gifts to Buddhists, Brahmins, Jains, and treated them with alike. अब चाहे वो बुद्धिस्ट है, चाहे वो ब्राह्मण है, चाहे वो जैनिस्ट, सबकी बहुत इज्जत करता था, उनको गिफ्ट देता था. दस एवरीवन इन दिस किंगडम हैड कंप्लीट फ्रीडम ऑफ रिलीजन. तो कोई अपना कोई भी रिलीजन प्रैक्टिस करना चाहता, इसमें कोई मनाही नहीं थी.
then service to people after the Kalinga War. Ashoka spent the rest of his life in the welfare of his people. He allowed them to approach them in all hours, whether he was eating in his private room, for his first duty was to serve his people. चाहे वो खाना खा रहा होता था, अगर कोई उसके पास आता तो छोड़ देता था, लोगों की बात सुनता था. He opened hospitals for both men and beasts. He supplied medical herbs and drugs wherever needed. He got canals and roads made. He had shady trees planted on the roadside and got the wealth dug for the welfare of the people and travel. अगर अब आप देखो तो उसने बहुत कुछ किया, तो लोगों की तत्पर रहता था लोगों की सेवा करने में. कैसे हॉस्पिटल्स बनाए, जब कोई इसको अप्रोच करता था, इरिस्पेक्टिव ऑफ टाइम ही यूज्ड टू हेल्प देम. उसके बाद वो उन्होंने इसमें मेडिकल हर्ब सप्लाई करता था, ड्रग सप्लाई करता था कि उनके उनको कोई एलिमेंट से रिलीफ मिल जाए. फिर कनाल्स बनाए, रोड बनाए. उसके अलावा नेचर लवर भी था, बहुत नेचुरलिस्ट था. उसने ट्रीज लगाए कि लोगों को गर्मी से राहत मिले, ट्रैवलर्स को राहत मिले. बस पहले मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन लाइक बाय क्या होता था, घोड़ा गाड़ी होती थी, मतलब ज्यादा चीजें नहीं होती थी, कार बसेस नहीं होती थी, तो लोगों को पैदल चलना जाता था. तो लोगों की राहत के लिए उसने बहुत सारे पेड़ भी लगवाए ना. इफ वी टॉक ऑफ एडुकेशन, यहाँ पर जो लोग थे सारे पढ़े लिखे थे, लिटरेट थे. यहाँ पे मोनास्ट्रीज और पाठशालाएं होती थी जो इन लोगों को पढ़ाती थी. हायर एजुकेशन के लोग तक्षशिला और बनारस जाते थे जो फेमस सीट्स ऑफ लर्निंग थी. संस्कृत बेसिकली लैंग्वेज थी जो ब्राह्मण्स और लर्नेड लोग पढ़ते थे, अदरवाइज कॉमन लैंग्वेज इनकी प्राकृत थी. राइट, अब ट्रेड की बात करें, यहाँ इतना कुछ था तो ट्रेड भी बहुत प्रॉस्पर कर रहा था. लोग खुश भी थे, सच्चाई थी, हैप्पीनेस थी. मेजोरिटी ऑफ लोग यहाँ पे फार्मर्स थे और आराम से खुशी से अपने बिजनेस में रहते थे. और सिटीज वाले लोग भी बहुत प्रॉस्पर्स थे. पाटलिपुत्र, तक्षशिला, उज्जैन एंड बोझ हैड बिकम इम्पॉर्टेंट ट्रेड एंड मार्केट्स इन द सिटीज वर ऑलवेज फुल ऑफ डिफरेंट मर्चेंडाइज. ट्रेड फ्लरिश्ड इन द कंट्री. इनलैंड रूट जो थे वो कनेक्टेड थे नॉर्थ में और साउथ में. इसके अलावा जो इंडिया था उसका फ्लरिशिंग ट्रेड था रोम, इजिप्ट, सीलोन, चाइना में. देयर वाज अ कंप्लीट पीस एंड प्रॉस्पेरिटी ड्यूरिंग दिस रेन ऑफ अशोका एंड द कंट्री वाज नॉट डिस्टर्ब बाय एनी फॉरेन इन्वेजन. तो यहाँ पे मजे से अपना जीवन जी रहे थे. आर्ट आर्किटेक्चर में बहुत बड़ा काम किया. अभी भी अशोका जो था के काम है ना, इफ यू विल स्टडी इन डिटेल यू विल बी एस्टैब्लिश, यू विल बी फ्लैबरगास्टेड. यू नो टॉकिंग अबाउट द आर्ट एंड आर्किटेक्चर विदाउट एक्चुअली स्टडिंग आर्किटेक्चर एज अ सब्जेक्ट. राइट, तो ही वॉज अ ग्रेट बिल्डर. उसने बहुत सारी सिटीज बनाई, बहुत सारे स्टूपर्स बनाए, बहुत सारे मोनेस्ट्रीज बनाई, बहुत सारे केव्स और पिलर्स बनाए. इट इज सेड टू हैव फाउंडेड द सिटीज. और उसने कौन कौन सी, श्रीनगर जो कश्मीर में और देवपत्तन जो नेपाल में है. रॉयल पैलेसेस ऑफ द मौर्यस वर द फाइनेस्ट. इवन जो फाहियान एक चाइनीज ट्रेवल आया था ना, उसने इसके बिल्डिंग्स के बारे में, पाटलिपुत्र के जो पैलेस है उसके बारे में बहुत लिखा है. और जो स्तूपाज हैं सांची में जो कि भोपाल में है, भरहौत में जो सेंट्रल इंडिया में, ब्यूटीफुल मॉन्यूमेंट्स हैं. इसके अलावा उसने बहुत सारे केव्स बनाए, गया के पास है फॉर द मॉन्क्स एंड बुद्धिस्ट एंड जैन्स. अब इसका राज्य का एंड कैसे हुआ, राज्य का एंड ऐसे हुआ, अशोका मर गया 232 BC में. तो जब विद इन 50 years ऑफ हिज डेथ द मौर्यन एम्पायर एंडेड. तो 50 साल के बाद ये एम्पायर बिल्कुल खत्म हो गया. रीजन क्या था उसका, वन वॉज अ सक्सेसर ऑफ अशोका कुड नॉट कंट्रोल द एम्पायर बिकॉज टू लार्ज. इतना बड़ा राज्य था, उसने इतना सब कुछ फैला दिया था, वो जो नेक्स्ट जो लास्ट एम्पायर था वो नहीं कंट्रोल कर रहा. उसके अलावा टैक्सेस चाहिए होते थे कि इतना बड़ा कुछ आर्मी मेंटेन करना है, इतना कुछ मेंटेन करना है, वो ये लोग कलेक्ट नहीं कर पाए. फिर फॉरेन अटैक्स बहुत होते थे, इसके वजह से भी एम्पायर वीक हुआ. फिर 185 BC में लास्ट एम्पायर मॉडर्न रूलर जो था वो पुष्पमित्रा सुंगा, जो कि जिसे सुंगा डायनेस्टी बनाई थी, उसने इसको हरा दिया. तो क्यों डाउनफॉल आया, पहली बार जो सक्सेसर था अशोका का, हुई कुड नॉट ही कुड नॉट कंट्रोल द एम्पायर बिकॉज इट वाज टू लार्ज. देन देयर वर टैक्सेस टू बी कलेक्टेड टू मेंटेन द लार्ज एम्पायर, द लार्ज एम्पायर व्हिच कुड नॉट बी मैनेज. एंड देयर वर लॉट ऑफ अटैक्स फ्रॉम द फॉरेन countries also which actually became the fire. So this was all about the chapter and we did it very nicely. I hope you loved it, man, how all this started and how all this happened. And let's come to question answers. Founder of the Mauryan Empire was Chandragupta Maurya. Ashoka's religion Dharma was based on, Ashoka's religion Dharma was kis pe based tha? Buddhism pe. Okay, then Ashoka invaded Kalinga in 261 BC. Then Chanakya was the guru of Ashoka. Indica was written by Megasthenes. Alexander came from Greece, right? Ashoka's empire included the kingdoms of far to extreme south pole. Then Seleucus sent the Greek ambassador Megasthenes to the court of Chandragupta Maurya. True. Edicts of Ashoka in Sanskrit language. No, it is written in Prakrit. Kalinga was conquered in 261 BC. Then Chandragupta was the founder of Mauryan dynasty. Yes. Right. अब हम करते हैं मैग्ना कॉलम. चाणक्य जो है, चाणक्य ने क्या लिखी थी, अर्थशास्त्र.
Right? Indica was written by Megasthenes. Ashoka adopted the policy of Dhamma. Ashoka's royal court were called the Etics. And Ashoka appointed new officers called Dhamma Mahamatyas. चंद्रगुप्त चीफ मिनिस्टर डैश रोड अर्थशास्त्र किसने लिखी थी आपकी अर्थशास्त्र लिखी थी आपके कौटिल्य चाणक्य डैश इज अ पार्ट ऑफ अ नेशनल प्लान अशोक चक्र द बेस्ट ऑफ स्टूपा ऑफ अशोका रीजन इज अ स्टूपा देन अशोक व्हिच इज इन भोपाल अशोका अपॉइंटेड न्यू ऑफिसर पर धामा महामार्गदास द ऑथर ऑफ इंडिका इंडिका किसने लिखी थी आपकी इंडिका लिखी थी आपने मेघस्थ कैपिटल ऑफ मौर्य एम्पायर वॉज पाटलिपुत्र And the founder of modern empire was Chandragupt Maurya. Patliputra kahan par hai? Patna. Write a short note on Alexander the Great. If we go by Alexander the Great was a person from Greece. He wanted to acquire the entire world. He came to India. When he came to India, he saw two Amberan forests who were the kings of Punjab. They were busy fighting with each other. Amber wanted to join Alexander and he gave him a lot of presents. He was a traitor. But Porus was not a traitor. Porus fought very valiantly and Alexander was really happy by it. So although he was taken as a present, but the province of Porus was given back to him along with the extra presents. Then he marched toward Vyas, right? When he marched toward Vyas, his army, they were reluctant to go ahead because they were afraid of the Nanda dynasty, which was very strong at that. So Lucius was an ambassador which was sent by Alexander because he had sent some ambassador. Now, what were the terms of surrender? He saw that there was a lot of fight and he could even invade Chandragupta Maurya's empire, which he had annexed. So he had launched a war for him, but he also had to surrender everything to Chandragupta Maurya. He gave Baluchistan to him. Along with that, he had sent Megasthenes to Chandragupta Maurya. Indicate the three main sources of history of modern period. Three major sources of modern period are first the book written by Megasthenes, Megasthenes wrote a book for Indica. Then Arthashastra was written by Chanakya, right? And then the pillars. Then next is two important features of pillars of Ashoka. Two important features is in the pillars of Ashoka we have four back-to-back lines. Then they basically are seen which gave us a reflection of confidence, power, and peace. Right? Then two reasons for prosperity of Mauryan Empire. The two reasons of prosperity of Mauryan Empire because it was a well-developed empire where people were happy and contented. There was complete law and order. There was a lot of truth that was prevalent. There was no crime at all. People were flourishing because trade was flourishing. And modern empire, it was a lot of happiness all around because people had a lot to live and enjoy. So people were living a very happy life there. Where did Ashoka send his mission to? Ashoka sent his mission to Ceylon, Egypt, Siam, etc. Now, who was Chandragupta Maurya? Why did he lay the foundation of Mauryan dynasty? Chandragupta Maurya was the first person who was able to develop his empire in India because he was the one who was able to uproot the Nanda dynasty and then he was able to maintain an empire which was there for years and he lived with peace and happiness. The Kalinga War was a turning point in the life of Ashoka, explained. The Kalinga War was a real turning point in the life of Ashoka because when Ashoka had launched a war at Kalinga, he saw a lot of blood, he saw a lot of suffering in people and then he decided that he is not going to do any war. This changed the life of Ashoka. How did Ashoka promote Buddhism? Ashoka did a lot to promote Buddhism because he respected this religion a lot because it dealt in peace, love and non-violence. So he did a lot. He developed his ministers who were sent to different areas to promote it. Then he had due respect. He developed special places for the stay of the monks and the nuns. And then he gave a lot of presents to the priests and the monks and the nuns. And then he did a lot to promote Buddhism. Write 10 sentences on the art and architecture of Maurya. So if you see, the art and architecture of Maurya was really well developed. We'll go back and see what all we need to mention. And the architecture of the Mauryas. Yes. So if we talk about the architecture, it was really good because he was a great builder. He built stupas, monasteries, caves, and pillars. And then after that, there were a lot of areas that was captured by him.
Then the stupas have been, traced by Fahim, who's a Chinese traveler. Along with that, there were stupas of Sanchi and Varoh, which are beautiful monuments. There were beautiful caves which are really nourished, and there were also places where Buddhist monks and Jains stayed. Then last is right on account of the salient features of Ashoka Range. Ashoka Range के बारे में हम बात करें तो बहुत कुछ किया, right? Let's go back and understand what all we need to write when we are writing about Ashoka. Ashoka was a person who was completely dedicated to people. He was like a father to his entire kingdom because he believed in paternal kingship. Paternal kingship because he considered all his subjects as his own children, and he used to serve them irrespective of time. The line mentioned here that even if he was approached during his eating or his private in his private room, his duty was to tact to people, were to adhere to people and serve the people. He also opened hospitals for both men and babies. He supplied medical herbs and drugs wherever needed. He got canals and roads made. He had shady trees planted on the roadside and get a well dug for the welfare of people. He really, promoted education. Everybody in his empire was educated. He promoted a lot of art and education. He promoted a lot of trade. He promoted dharma, which is known as dharma. Then he promoted Buddhism. So he did a lot to promote a lot of welfare in the city, and he was against Norma. He was the one who had done the renunciation of war. So all these things are to be mentioned while you're writing this answer. Right? So this is all about the chapter and the question answers. I hope you enjoyed the chapter. Happy birthday.